प्रणाम वैद्य जी। प्रणाम। वैद्य जी, आज किस विषय पे दर्शकों के साथ बात करेंगे आप? कई व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनकी पाचन क्रिया खराब होने से उनको हिचकी लग जाती है और हिचकी बिल्कुल बंद नहीं होती। आदमी के प्राण तक भी निकल जाते हैं। ऐसे रोगियों को मैं पहले दवा बताता हूँ, फिर उसके उपयोग बताता हूँ। मेरे देश में है आंवला। मेरा देशवासी अच्छी तरह से नोट कर ले। नंबर 2 क्या है? मग पीपल। और नंबर 3 क्या है? सौंठ। इनका हम कवाथ बनाकर रोगी को पिलाते हैं। हमारे पास आने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर जिस व्यक्ति को हिचकी लग जाती है, पाचन क्रिया में रुकावट आ जाती है, सांस फूलता है, तो ये क्या करता है, आदमी बार बार हिचकी आती है, डॉक्टर के पास जाता है, तरह तरह के टीके लगवाता है, परंतु आराम नहीं होता। अच्छा, कवाथ बनाने की जो प्रक्रिया है वो बताएं दर्शकों को। मैं जैसे आंवला देसी हो, छोटा आंवला हो, हिमाचल का हो, उस आंवले को हम सुखाते हैं। नंबर 2 मग पीपल, पंजाब में जिसे मगा भी कहते हैं, तो मेरे यहाँ बड़ा पीपल भी कहते हैं। और सौंठ है। इस तरह से अच्छी तरह से हम पका लेते हैं। 1 गिलास पानी में 1 चम्मच अच्छी तरह से डाल लेते हैं और डालने के बाद रात भर रखते हैं और सुबह उठ के उसे उबाल लेते हैं। और उबालने के बाद आधा कप ही दवाई शेष रखनी है, अच्छी तरह से ले लो और वो ठीक हो जाएगा। अच्छा वैद्य जी, जो आंवला है, बड़ा पीपल है यानी कि मग पीपल है, सौंठ यानी कि सूखी अदरक है, उनकी मात्रा कितनी कितनी रहेगी इस काढ़े में यानी कवाथ में? कवाथ में अगर आंवला लेना है आपने 50 ग्राम, मग पीपल लेना है बड़ा पीपल 50 ग्राम, और सौंठ कितनी लेनी है? 50 ग्राम। यानी कि तीनों औषधियाँ समभाग हों। और ये अच्छी तरह से इनको कूट के हम 1 चम्मच के अंदर, 1 गिलास के अंदर 1 चम्मच डालते हैं। पूरी रात भिगोने के लिए। सुबह के समय हम क्या करते हैं, उस पानी को इतना उबालते हैं कि आधा कप रह जाए। हल्का सा कवाथ सुबह पिला देते हैं और रोगी हमेशा के लिए ठीक हो जाता है। हिचकी हमेशा के लिए बंद हो जाती है, पाचन क्रिया ठीक काम करती है और अच्छी तरह से। वैद्य जी, ये दवा है ना, कितनी बार प्रयोग करनी चाहिए दिन में? दिन में ज़्यादा हिचकी है तो दिन में 3 बार, थोड़ी हिचकी है तो 2 बार, अगर हिचकी चली गई है तो दिन में 1 बार। ये कम से कम 7 रोज तक इसका प्रयोग करना है और कवाथ बनाकर पीना है और हिचकी हमेशा के लिए चली जाती है। अच्छा, हिचकी रोगी को परहेज क्या क्या करने चाहिए वैद्य जी? जिस तरह उसने समय पर भोजन करना चाहिए। और जो बड़े व्यक्ति होते हैं उनको हिचकी ज़्यादा लगती है और ताज़ा खाना खाना चाहिए और ठंडे चीज़ों से परहेज रखना चाहिए। हिचकी तो ऐसे चली जाती है जैसे सूरज के निकलने के बावजूद तो अंधेरा भाग जाता है। इस तरह से रोगी का पीछा छोड़ देते हैं। अच्छा वैद्य जी, किस किस रोग की दवा देते हैं आप? हम दवा तो हर एक चीज़ की देते हैं। अगर रोगी आकर हमें बताए तो दवाई तैयार भी कर लेते हैं और बनाते भी। जिस तरह बवासीर है, बगंदर है, हाँ, इसका खूब वो बच्चेदानी में रसोली है। हाँ, बच्चेदानी में रसोली है, उसका इलाज करते हैं बिना टच किए हुए, केवल उसे पूछ कर ही दवाई देते हैं। बगंदर के काफ़ी लोग आते हैं और वो कहते हैं कि हमें, कई आके बताते हैं हमें कैंसर हो गया,
उनको पस पड़ती है और बगंदर की दवाई देने के बाद वो ठीक हो जाते हैं। जब बवासीर वगैरह जिस तरह खूनी बादी सभी की दवाई देते हाँ, सभी की दवाई देते हैं, चाहे खूनी हो या बादी हो, हैं? अच्छी तरह से ठीक हो जाते हैं। अच्छा, और हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहोगे आज? अगले बार जो मिलेंगे फिर आपकी सेवा करेंगे। हमारे 3 उपहार हैं, अच्छी तरह से आपको दे रहे हैं, बता रहे हैं। प्रणाम प्रणाम।